किसान रोज की तरह आज भी खेत में काम कर रहा था। तभी उसे खेत के कोने में एक छोटा सा घायल हिरन का बच्चा पड़ा हुआ दिखता है, जो डर से कांप रहा था। किसान दौड़कर उसके पास जाता है और उसे धीरे से उठाकर अपने घर ले आता है। वो उसके घाव पर दवा लगाता है और साफ कपड़े से पट्टी बांधता है। फिर किसान उसे हरी घास और पानी देता है और उसकी बहुत सेवा करता है। कुछ दिन बाद वो बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाता है और खुशी से उछलने लगता है। किसान उसे प्यार से गले लगाता है। एक दिन जंगल से उसकी माँ आती है और उसे अपने साथ लेकर चली जाती है। ये देखकर किसान की आंखों में आंसू आ जाते हैं, क्योंकि फिर आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।